क्या आपको पता है हवाई जहाज का आविष्कार किसने किया? भले ही इतिहास की किताबों और स्कूल के कोर्स में पढ़ाया जाता है कि विमान का आविष्कार राइट ब्रदर्स ने किया, लेकिन यह गलत है। हाँ, यह ठीक है कि आज के आधुनिक विमान की शुरुआत ऑरविल और विल्बुर राइट बंधुओं ने 1903 में की थी, लेकिन उनसे हजारों वर्ष पूर्व ऋषि भरद्वाज ने विमान शास्त्र लिखा था, जिसमें हवाई जहाज बनाने की तकनीकी का सबूत मिलता है। तो क्या लगता है आपको, हवाई इन्वेंशन का क्रेडिट सबसे ज्यादा किसे मिलना चाहिए? लाइक और कमेंट करके सजेशन जरूर देना। मिलता है अगली वीडियो में। जय हिंद।